हे गाइस, वेलकम टू बैक माय चैनल। कैसे हो आप सभी। हम लेके आए हैं, देखो ये। तो गाइस ये देखो, हम बना रहे हैं खाना। और खाना दोपहर का बना के फिर खाएंगे। इसको खाने के बाद में देखते हैं गाड़ी लोड हो गई। सिटी में आके फंस गए। अब ढूंढने लोकेशन। अब देखते हैं, लोकेशन से जाते हैं फिर जोधपुर के अंदर। 20 सिटी में फंसे हुए हैं। अब जाते हैं लोकेशन से ढूंढ के, तब मिलते हैं आपको। ट्रांसपोर्ट पे पहुंच के मिलते हैं आपको। हेलो गाइस, हम हैं जोधपुर में 20 सिटी में हैं, हम ट्रांसपोर्ट नगर में। अब ये देखो, ये सिटी का नज़ारा सामने हमारे क्रॉस पुल है ये। तब अब हम यहाँ से निकलते हैं सुबह को। देखो ये नज़ारा है, देखो भाई लोगों, देखो वो सामने ट्रांसपोर्ट है और वहाँ पे ये गाड़ियाँ खड़ी हैं। ये अपनी क्वीन खड़ी है।